अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम आपको दिखाएंगे मुर्ग़ मंडी और उसमें मुख्तलिफ़ किस्म के जो आला क्वालिटी के ब्रीड है। तो अभी हम आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह वीडियो में। अभी हम पहुंच गए हैं। तो आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे बहुत ही अलग क्वालिटी के मुर्गे और मुर्गियाँ। तो चलो देखते हैं। इसके पेवर पीला था पेवर पीला पेवर लाखाई के लक्षण लाखाई तो गोरा जर तर लाखाई यार डबल खाव गोरे सर ऐसा हो यार कमजोर है यार कमजोर है यार लगना आधा टाइम मेरा सबके दो ने जरा ₹20,000 सर ये खारा बना ये उस तरह का अंदर अरे बंगी 20,000 लास्ट ₹3,000 टाइगर खारा Targa la gala. Reda fe wala mana. Januari. Ini dene ya. ₹2500 wei. Charte preda mana. Jangan lupa pesa. Belum dah. वो देना मुझे रखा काल का वाला का बांगिया तो अरे मैं वो छोला सुनो मैं उधर है माता में लगा मुझे लगा तेरा क्या बस इजाज़ बात तो निराश करो वो शेप रहे ये जो बेच रहा है तो जोड़े क्या बोले ए खबर में 15 इजाज़ कम दे इजाज़ ना पाले पकार दे बाजार में तो ये बच्चे के साथ खाने चल गया पेंडे तो होते
आज ते उलटा चोले का जा दादी ते बा दाई मग तसं कुठे वर ना बार बिल्कुल जंग वाले रे खलक खोखे डेर बारा दाली नंतर नूरे बडे ना ते का चमकते हो तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है आप सब लोगों को पसंद आई होगी। ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूँ जो शौकीन लोग हैं, ताकि वो लुत्फ़ उठा सके और देख सके मुख्तलिफ़ किस्म के ब्रीड्स। तो मैं उम्मीद रखता हूँ आप लोगों से सपोर्ट की। तो मुझे सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस पे लाइक करें, कमेंट्स करें, ताकि मुझे हौसला मिल सके और आप लोगों को अच्छी क्वालिटी के वीडियोस मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।